हाँ जी, गुड मॉर्निंग आप सबको। कैसे हैं आप लोग? तो अभी फिर से आप लोगों के सामने बहुत ही अच्छा टिप्स लेकर आई हूँ, जो कि आप लोग अपने घर में ही बैठकर इस काम को कर सकते हैं। क्योंकि जैसे ही आजकल आप लोग जानते हैं कि फिर से मौसम चेंज हुआ है, और मौसम चेंज होते ही तबीयत जो है वो ख़राब होना शुरू हो जाती है। यानी कि कोल्ड, कफ और छाती जाम होना, और इस तरह से बहुत सी ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती हैं। और बहुत ज़्यादा तो लोगों को सांस की दिक्कत होती है, छाती में दर्द रहने लग जाता है, लंग्स जो कि फेफड़े होते हैं वो भी दर्द होना शुरू हो जाते हैं। तो इसलिए आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और लाइक करें, क्योंकि अगर आप लोग इस वीडियो को शेयर करेंगे, लाइक करेंगे, तो तभी लोगों को पूरी तरह से इसके बारे में पता चलेगा। तो आप लोगों ने 4 गिलास पानी के लेने हैं, और 4 गिलास पानी के बीच में आपने 4 चम्मच ही अजवाइन के डालने हैं और 2 चम्मच नमक के डालने हैं। और इनको कम से कम आधा घंटा आपने उबालना है। जब आप इसको आधा घंटा उबालेंगे तो इसकी जो अजवाइन है जो डाली हुई और जो नमक डाला हुआ है, ख़ास जो स्पेशल बात ये है इसके बीच में कि अजवाइन जो है वो पूरी तरह से खौल जाएगी, उबल जाएगी, और पानी के बीच में बहुत ही अच्छी तरह से इसका असर आ जाएगा। तो ये जो आप सफ़ेद वाला डिब्बा देख रहे हैं, इसके तो इस जगह पर आप फेस को रखिए और कम से कम 15 मिनट तक आपने स्टीम लेनी है। आपने अपना नाक पकड़कर पहले सांस को अंदर खींचना है, उसके बाद नाक को छोड़कर और सांस बाहर आपने निकालना है। जैसे कि हो सकता है आपको पता चल जाए, और मैं भी आप लोगों को थोड़ा बताती हूँ। जैसे इस तरह से पहले अंदर की तरफ खींचना है और उसके बाद फिर नाक के द्वारा आपने बाहर निकालना है। तो ध्यान रखें, अगर नहीं भी समझ लगा होगा तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा ये टिप्स है। अगर ज़्यादा आपको लगता है कि तबीयत ख़राब है तो आप इसको दिन में 3 बार ले सकते हैं। तो अगर थोड़ा स्टार्ट ही हुआ है तो फिर आप दिन में 2 बार ले लीजिए, ताकि ये बीमारी आपको आगे ना बढ़े। तो आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि और भी लोगों को इसके बारे में पता चले। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए, लाइक कीजिए। और अगली वीडियो में मैं आप लोगों को बताती हूँ कि आप बच्चे को किस तरह से स्टीम दे सकते हैं।